हाँ जी भैया, पसंद आ रहा है कूलर ये? भैया पसंद तो आ रहा है, लेकिन पैसे है नहीं। ऐसे सोच रहा था मैं एसी लेने के लिए, लेकिन बजट नहीं है इतनी, और गर्मी भी बहुत पड़ रहा है, इसलिए मैं सोच रहा था कूलर ही देख लूं। जिस कूलर पे आपने हाथ रखा है ना सर, जी, ये एसी से कम नहीं है। जी ये ऐसी कूलिंग देगा जी। कि आपको लगेगा नहीं कि एसी है, कूलर चल रहा है। बस सर मैं फटाफट पैक करा रहा हूँ आपका कूलर, आप ले जाइए। नहीं नहीं भैया, अभी तो पैसे है नहीं, जब सैलरी आ जाएगा तब देख लूंगा। भैया एयरनेट पे खड़े हो आप, जी यहाँ पे पैसे नहीं चलते हैं, आधार कार्ड पैन कार्ड ले आओ बस। भैया, वो तो मैं लेकर के आया हूँ। तो फिर क्यों परेशान हो रहे हो आप? कूलर लेके जाओ, पैसे दे देना, बाद में किस्तों में देते रहना। ठीक है भैया, बहुत बहुत धन्यवाद। चलो इसे फिर आप पैक करवा दीजिए। आ जाओ भैया, आ जाओ, अंदर आ जाओ, फाइनल करवा रहा हूँ आपका।